welcome back to the Indian Travel Diaries. I am Shatabdi and I am a travel blogger. लद्दाख सीरीज के लास्ट वीडियो में हम साथ में इंडिया के नॉर्दर्न मोस्ट लास्ट विलेज में गए थे और साथ ही लद्दाख का मोस्ट क्राउडेड प्लेस भी देखा था, याद है ना आपको? और फिर डीजल भरवा के वी चेक्ड इनटू अ गेस्ट हाउस दिस्कित के पास, एज हमें कैंपिंग के लिए कोई सूटेबल स्पॉट नहीं मिला था। आज यहाँ दिस्कित से निकलकर खारदुंगला से होते हुए we will go to Thiksay Monastery. So join us in our journey of exploring Ladakh. आज सुबह जब दिस्कित से निकल रहे थे तब मौसम थोड़ा सा ख़राब हो रहा था। खारडुंगला टॉप तक पहुँचते पहुँचते स्नोफॉल स्टार्ट हो गया। इट वाज़ अमेजिंग, बहुत ज़्यादा ठंड लग रही थी उस वक्त। तो अभी हम वापस आ गए हैं लेह में और अभी हम हैं शांति स्तूपा, लेह का जो शांति स्तूपा है वहाँ पे। यहाँ पे थोड़ा सा टाइम स्पेंड करेंगे, फिर लंच करेंगे एंड देन विल गो टू थिक्से। आज रात को हम थिक्से में रुकने वाले हैं। So this Shanti Stupa was constructed in 1985 and this is the 5th Shanti Stupa in India where I have been to. The other 4 being Darjeeling in West Bengal, Rajgir in Bihar, Bhubaneswar in Orissa and New Delhi. We are going out of Leh now and bye bye Leh, we are not going to come back here again. I mean in this trip we are not coming back. So we are headed towards Thikse. We are gonna stay for the night there. According to Google कह तो रहा है कि Thiksay Monastery might be closed. So आज देखने का प्लान था Thiksay Monastery, वो शायद नहीं होने वाला है. So इससे पहले के वीडियोस अगर आपने नहीं देखे हैं about traveling from Delhi to Srinagar to Kargil, night camping in our car in the Nubra Valley of Kargil, and also the Kargil War Memorial, Lama Yuru, the Moonland, etc. And if you're interested in watching those videos, please watch those videos. Click on the I button here or click on the links in the description box below. So अभी हमारे साथ चलो थिक्से तक। रास्ते में हम शे पैलेस में भी रुके थे, लेकिन हम अंदर नहीं जा पाए थे क्योंकि वो क्लोज हो चुका था। तो हमें बस बाहर से उसको देख के थिक्से की ओर बढ़ना पड़ा। कभी कभार ना गूगल की नहीं सुननी चाहिए। मोनेस्ट्री खुली हुई है एंड वी आर गेटिंग इनसाइड। वैसे शे बंद हो गया था, ये बात तो है। थिक्से का एंट्री टिकट है 50 रुपीज़ पर पर्सन। Situated on the right bank of river Indus, Thiksey Monastery was built in the 15th century. Thiksey Monastery लद्दाख के most prominent monasteries में से है, second only to Hemis. Diskit Monastery जो कि Nubra Valley में है, वो भी Thikse के administration के under है. The monastery is very colorful and one of the main attraction here is the statue of Maitreya Buddha, also known as the future Buddha. गूगल मैप्स की कभी कभार ना सुनना बहुत अच्छा रहता है। ये था थिक्से मोनेस्ट्री। हम गए, आराम से घूम फिर के देखा, बहुत सुंदर है, बहुत कलरफुल है, अच्छा लगा काफ़ी। अभी फिर से दिन का वो टाइम आ गया है जब हमें ढूंढना पड़ेगा एक रहने की जगह। लेट्स गो।
कल रात को हम थिक्से के पास में यहाँ पे एक मॉनेस्ट्री है, स्टाकना मॉनेस्ट्री, उसके पास ही हमने गाड़ी लगा के कार कैंपिंग कर ली। होम स्टे ढूंढ रहे थे, गेस्ट हाउस वटेवर, बट हमें कुछ मिला नहीं, इसलिए वी आर प्रिपेयर्ड, वी आर मूविंग ऑल प्रिपेयर्ड कि अगर कहीं पे जगह नहीं मिलती वी कैन कैंप इन आवर कार। हमने पहले भी कार कैंपिंग करी हुई है, आपने पिछले एपिसोड्स में देखा हुआ होगा, और अगर नहीं देखा है देन click on the I button here or the links in the description box below and you will get to see them. आज का जो हमारा फाइनल डेस्टिनेशन है दैट इज़ गोइंग टू बी द पैंगोंग त्सो लेक, लेकिन उससे पहले हम जाने वाले हैं हेमिस मॉनेस्ट्री विच इज़ वन ऑफ द ओल्डेस्ट ऑफ द रीजन। सो कम अलॉन्ग विद अस, जॉइन अस इन आवर जर्नी इन एक्सप्लोरिंग लद्दाख। आपको पता है प्रेयर व्हील्स को क्यों घुमाया जाता है? इनमें जो ये मंत्र लिखे हुए होते हैं, माना जाता है कि जब ये घूमते हैं तो हवा में इस मंत्र को फैलाते हैं। So that's the purpose of these prayer wheels. And I think same for these flags as well. लद्दाख में जितने भी मॉनेस्ट्रीज पे हम गए, हर जगह से व्यूज़ बहुत ही सुंदर है। लद्दाख में काफ़ी ग्रीनरी भी है, ये छोटे छोटे जो ओएसिस टाइप के प्लेसेस है जहाँ पे ग्रीन पेड़ एंड मतलब जो सेटलमेंट्स है बेसिकली, काफ़ी ग्रीनरी है उनके आसपास, और ये बैरन लैंड के बीच में ये जो ग्रीनरी दिखती है, ओएसिस, अमेजिंग। एंड ये सारे मॉनेस्ट्रीज एज ये हाइट पे है तो इसकी वजह से ये व्यूज़ और क्लियरली दिखते हैं। Beautiful. राइट देयर इज़ थिक्से मोनेस्ट्री। कल शाम को हम वहाँ पे थे और वहाँ से हमने देखा था ये वाला गोम्पा स्टाकना का, और फिर शाम को हम आकर के ये ब्रिज क्रॉस करके आके यहाँ पे हमने अपनी गाड़ी लगा दी थी नीचे और रात को सो गए थे। अभी सुबह सुबह उठ के वी केम टू सी दी स्टाकना गोम्पा विच इज़ रियली वेरी ब्यूटीफुल। काफ़ी अच्छा फील हो रहा है मुझे यहाँ पे तो। Hemis Monastery is the largest monastery with an institution in Ladakh. It also serves as a parent monastery to many other smaller monasteries. हेमिस मॉनेस्ट्री में भी बहुत सुंदर सुंदर पेंटिंग्स और फ्रेस्कोज हैं। अगर आप जून के महीने में लद्दाख आते हैं तो हेमिस फेस्टिवल ज़रूर अटेंड करना। So this was Hemis Monastery of Ladakh. This is the largest monastic institution of Ladakh, which has got more than 200 branch monasteries and around 1000 monks under its care. अंदर से मैं आपको दिखा नहीं पाई क्योंकि स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड है फोटोग्राफी एंड वीडियोग्राफी। बहुत ही सुंदर है, सुंदर पेंटिंग एंड फ्रेस्कोज बहुत सुंदर सुंदर किया हुआ है। एंड रिसेंटली रिस्टोर्ड लगा मेरे को क्योंकि कलर्स काफ़ी ब्राइट है एंड देख के लग रहा था कि नया बना है, मतलब रिसेंटली, हाउ रिसेंट आई कैन नॉट रियली से,
but it's beautiful from inside also. अगर लद्दाख में हो इसको skip करने का तो मतलब ही नहीं बनता है. You must come here and see this. यह हेमिस मोनेस्ट्री के साथ ही हेमिस रेस्टोरेंट है, तो हम वहीं पे ब्रेकफास्ट कर रहे हैं. ब्रेड ऑमलेट, मैगी, डन. वी आर ऑन वे टू पैंगोंग लेक, जहाँ पे 3 इडियट्स की शूटिंग हुई थी. उसके बाद से बहुत ही ज़्यादा फेमस हो गया है वो लेक. अब जाके देखते हैं कि उस लेक की क्या हालत है. So that's all in this video. In the next video, we'll take you to Pangong Tso with us, where we will again be camping in our car. So keep watching this series. And if you like this video, then please share it with your friends and family and do subscribe to my channel. Until next time, bye-bye.